So in this video, I'm going to discuss about consonant sounds of English language. Before consonant sounds of English language, we are done with the vowel sounds of English language in my previous videos. You can check them in this channel, Tariq's Diary. In today's lecture, we will cover all 24 consonant sounds of English language. 20 vowels जो थे हम कर चुके हैं इंग्लिश लैंग्वेज के आज की इसी वीडियो में हम जो 24 कॉन्सोनेंट साउंड्स रहते हैं जो कॉन्सोनेंट साउंड है उनके बारे में बताएंगे। उनका जो साउंड वैल्यू है, कैसे प्रोनाउंस होता है ये सारे कॉन्सोनेंट साउंड्स, और फिर उनके जो एग्जांपल वर्ड्स है वो हम करेंगे। स्क्रीन में आप देख सकते हैं। तो लेट्स कम टू द वीडियो। हम जल्दी इस वीडियो को बनाएंगे क्योंकि ये बहुत इजी है। कॉन्सोनेंट साउंड्स है ऑलमोस्ट तकरीबन सारे कॉन्सोनेंट साउंड्स के जो सिंबल्स है वो कॉन्सोनेंट लेटर्स की तरह है। 3 4 5 ऐसे सिंबल्स होंगे कि उनको आपने सीखना होगा। इस वीडियो में है वो, बाकी बहुत आसान है। ठीक है, तो लेट्स कम टू द फर्स्ट वन एंड दिस वन इज़ यू कैन सी बा साउंड। ओके, दिस इज़ ब साउंड। इट्स अ वॉइस साउंड और ये बहुत इजी है। इसका जो साउंड वैल्यू है इट्स बा ब, और यू कैन सी दिस साउंड इन वर्ड्स लाइक बॉल, बैट, ब्रिलियंट। ओके, ये वर्ड्स के जो मिडल है उसमें भी आ सकते हैं, एंड में भी आ सकते हैं। सो दिस इज़ वेरी इजी। लेकिन ये जो है साउंड है ये लेटर नहीं है। मैंने आपको शुरू वाली वीडियोज़ में बताया था कि आपको इंग्लिश में कैसे पता चलेगा कि ये साउंड है या लेटर है। मिसाल के तौर पर इस फर्स्ट साउंड को आप देखें, ये ब साउंड है तो ये स्लैशेस के अंदर है। ठीक है, इंग्लिश साउंड जो है उनको हम ऐसे पहचानेंगे कि हम इसको स्लैशेस के अंदर लिखेंगे। अगर स्लैश ना हो और सिंपली बा हो तो इसका मतलब होगा कि ये वावल ये लेटर है, इंग्लिश कॉन्सोनेंट लेटर है और ये साउंड नहीं है। लेकिन जब ये इस लेटर को हम स्लैश के अंदर लिखें तो इसका मतलब होगा कि ये साउंड है। सो दिस वन इज़ बा साउंड। द सेकंड वन इज़ ड and you can see this sound in words like dog, dean, dead. Okay, the third sound is f sound. साउंड ये बहुत ज़रूरी है। अक्सर हम लोग जो करते हैं इसमें ये गलती करते हैं कि हम इस फ़ा को फा बोलते हैं। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कि ये जो है ये एप है, लेकिन ये एप नहीं है बल्कि ये एफ़ है। ठीक है, जब आप एफ़ को प्रोनाउंस करते हैं तो ये बात याद रखें कि आपने जो निचले वाले जो हॉर्न है उसको आपने ऊपर जो टीथ है उसके टॉप पे लगा के इसको प्रोनाउंस करना है, लाइक साउंड। ठीक है, एंड इट इज़ फाउंड इन वर्ड्स लाइक फैट, फादर, फास्ट, फ्राई। ओके, दिस इज़ द थर्ड साउंड। फोर्थ कॉन्सोनेंट साउंड इंग्लिश का जो है वो है जो लेटर जी है इससे बनता है, लेकिन आपने इस साउंड को जी नहीं बोलना है बल्कि घ बोलना है। ठीक है, घ। ठीक है, तो ये वर्ड्स जो है गॉट, गेट, ग्रीन, इन वर्ड्स में ये शुरू जो इनिशियल साउंड है ये है ग साउंड। ठीक है, फिफ्थ साउंड इज़ साउंड। और ये वर्ड्स मैंने लिखे हैं, इनके जो इनिशियल साउंड्स है, फर्स्ट साउंड है हा साउंड है। मिसाल के तौर पर हॉट, हार्ट एंड हीट। सिक्स साउंड अगर आप देखें, इसका जो सिंबल है थोड़ा मुश्किल दिखाई दे रहा है आपको, लेकिन ये आपको अभी से इसको सीखना चाहिए कि ये ज साउंड है जिसको आप उर्दू में जीम कहते हैं। ठीक है, ज साउंड। और ये जो एग्जांपल वर्ड्स मैंने लिखे हैं इनसे भी आप आसानी से सीख सकते हैं कि दिस वन इज़ ज साउंड एंड इट इज़ फाउंड इन वर्ड्स लाइक जॉइन, जॉय, जीप। सेवन वन इज़ ख साउंड and it's found in words like kite, keen, killing. Okay, the eighth consonant sound is oo, and it is found in words like low, light, lead, play. Ninth sound is sound, and it's found in words like mighty, man, meeting, mercy. 10वां कॉन्सोनेंट साउंड जो है वो है न साउंड। ये म
और ये न, ये दोनों जो है ये nasal sounds है and they both are pronounced in nasal cavity. Okay, न sound जो है ये words में जैसे कि night, near, nice and plain में end में है, ठीक है, ये पाए जाते हैं, ठीक है. 11th one is pa. Pa is found in words please, pipe, pray, peace. 12. R sound. Right, rain, rope, rally. 13th. S sound. S. Sight, saw, soil, soup. इसको आप सूप बोलेंगे ना कि सोप, ठीक है. सोप जो है वो साबुन को कहते हैं एंड सूप शोरबा एट्सेट्रा. 14th. Ta sound. T. T. Tight, treatment, today, Tuesday. 15th. V sound. V. Vast, very, have, cave. V sound. हम इसको अक्सर वा की तरह बोलते हैं, हम कहते हैं वेरी, इट्स नॉट वेरी, इट्स वेरी. हैव हम बोलते हैं इट्स हैव. W. 16th. वा. water, wait, what, why. Z sound. Zebra, zip, zone, phrase. फ्रेज को देखे आखिर में एस है लेकिन साउंड जो है ये ज है, फ्रेज बोलना है आपने, ठीक है. एंड 18th साउंड इज ज. ज जो ज है हम कहते हैं उर्दू में जालाबारी, ठीक है. तो प्लेजर, विजन, अक्सर लोग इसको या प्लेजर बोलते हैं जिम साउंड से, तो ये जिम नहीं है बल्कि ये ज है, जा. और न ये हम अक्सर लोग इसको प्लेयर या साउंड से बोलते हैं, लेकिन न ये या साउंड से आप बोलते हैं, आपने बोलना है, और न जिम साउंड से बल्कि ये है ज साउंड से. प्लेजर, विजन, ट्रेजर, इक्वेशन, ठीक है. 19th थ साउंड और इथ, थ न ता है, ठीक है, और न सा है, ठीक है, बल्कि इनके दरमियान जो है सा. लाइक थिंक, मेथड, थ्री, थर्सडे, ठीक है. 20th जो है वो है द साउंड. दैट, दिस, विद, दोज. ये अक्सर हम दाल से प्रोनाउंस करते हैं, हम कहते हैं दैट, बट इट्स नॉट दैट, इट्स दैट, दिस, विद एंड दोज. इसको हम इंगमा साउंड कहते हैं, और ये जो है इस तरह एन जी या एन के, इनकी कम्बिनेशन से ये साउंड प्रोड्यूस होता है. मिसाल के तौर पर राइटिंग, इंग, राइटिंग, इंक एंड एंग्जाइटी. 22nd there is sh sound. Sheep, education, chef, initial. Cha sound. 23rd is found in words like chair, watch, catch. अक्सर ये CH जो है इससे प्रोनाउंस होता है, बनता है. लास्ट consonant sound is या साउंड. ओके, मोस्ट ऑफ द केसेस ये साउंड जो है ये वाई से बनता है, ठीक है, या कभी कभार यू से भी बन सकता है, जिस तरह हम यूनिवर्सिटी बोलते हैं, ठीक है. ये साउंड. येलो, यस, येलिंग, ये जो है ये भी कॉन्सोनेंट साउंड है, ठीक है. अब ये सारे जितने भी कॉन्सोनेंट साउंड्स थे, ये जब भी किसी सिंगुलर वर्ड के बिगिनिंग में हो और आर्टिकल की इस्तेमाल हो, तो फिर आपने इनके आगे ए लगाना है, ना कि एन लगाना है. थैंक यू फॉर वॉचिंग. इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क. थैंक्स.